हेलो बच्चों, स्वागत है हाउस किड्स एजुकेशन में। चलिए बच्चों, आज हम आप लोग को पढ़ाएंगे ए फॉर एप्पल, बी फॉर बॉल, एन तक। चलिए बच्चों, कलर्स के नाम जान लेते हैं। रेड कलर, ब्लैक कलर, ब्लू कलर, येलो कलर, ग्रीन कलर, लाइट ग्रीन कलर, पर्पल कलर, ऑरेंज कलर, पिंक कलर। A for apple. A for apple. B for ball. B for ball. C for cat. C for cat. D for dog. D for dog. E for elephant. E for elephant. F for fish. F for fish. G for goat. G for goat. H for house. H for house. I for ice cream. I for ice cream. J for jug. J for jug. K for kite. K for kite. L for lion. L for lion. M for monkey. M for monkey. N for nest. N for nest. चलिए बच्चों, फिर से रिपीट कर लेते हैं। A B C D E F G H I J K L M N। चलिए बच्चों, वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।